बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। नाज़रीन, बदन में खून की रवानी बेहतर बनानी है तो दालचीनी को शक्कर के साथ खाना शुरू कर दो। गुलाब के फूल चेहरे पर मल देने से दाग धब्बे हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं। रात के वक्त बादाम के 3 दाने शहद में डुबोकर खा लें, दिमाग तेज हो जाएगा। निहार मुंह आड़ू खाओ, आंखों को ताकत मिलेगी। जिस्म के जले हुए हिस्से पर प्याज के अर्क में नमक मिलाकर लगाने से आराम आ जाता है। जले हुए हिस्से पर सरसों का तेल लगाएं और नमक मिलाकर लगाने से उबले। जली हुई जगह पर शहद लगाने से जख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। जली हुई जगह पर अंडे की सफेदी लगाने से सूजिश नहीं होती। जली हुई जगह पर कपड़ों में डालने वाला नील लगाने से ठंडा पड़ जाता है। अगर आपको शदीद खांसी है, बलगम भी आती है, तो इस सूरत में खुशकास 3 ग्राम लेकर सोने से पहले अच्छी तरह चबाएं। चंद दिन में अमल जारी रखें, इंशाअल्लाह अफाका होगा। नाज़रीन, चंद खजूरें गुठली समेत जलाएं और उसका सफूफ बरस के दागों पर लगाएं। दिन में सिर्फ 1 मरतबा ये अमल करें, बरस के दाग खत्म हो जाएंगे। आंखों की रोशनी में इजाफा करना है तो सफेद जीरा खा लिया करो। दांतों पर नींबू का रस लगाओ, दांत साफ भी हो जाएंगे और मजबूत भी हो जाएंगे। टूथब्रश पर सरसों का तेल और नींबू का रस लगाकर दांतों पर मार दो, दांत चमकने लग जाएंगे। थोड़ा सा आंवला और थोड़ी सी सिकाकाई मिलाकर रात को कच्चे दूध में भिगो दें, सुबह को सर पर अच्छी तरह लगाएं। ऐसा करने से बाल काले हो जाएंगे। अगर सफेद हो जाएं तो हर खाने के बाद अखरोट खा लें, जारी रखें, बाल काले हो जाएंगे। अगर आपका मैदा खराब है तो पालक के पत्तों को गर्म पानी में 2 मिनट उबालकर ठंडे पानी में रख लें, बारीक काट लें। प्याज और लहसुन को बारीक काट कर फ्राई पैन में मक्खन डालकर गरम करें और फिर पालक को तेज आंच पर पका लें। अब उसमें सब्ज़ का डालकर और लहसुन प्याज डालकर अच्छी तरह पकाएं और उसको दिन में 2-3 मरतबा। आपका मैदा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बकरी का दूध पी लेने से बाल लंबे हो जाते हैं। बेर खाने से खून साफ हो जाता है और चेहरे की रंगत निखर जाती है। गुड़ वाली चाय पी लेने से दिमाग तेज होता है और ये चाय खराब नहीं होती। शुगर के मरीज गुड़ वाली चाय पी सकते हैं। शहद को जबान के नीचे रख दिया करो, दिमाग तेज हो जाएगा। सालन में अगर 2 चुटकी सौंफ शामिल कर दिया जाए तो खाना खुशबूदार हो जाता है, लेकिन बाज लोग सौंफ को बिल्कुल पसंद नहीं। मेहंदी नीम गर्म पानी में घोलें, फिर उसमें थोड़ा सा दही, 1 अंडे की जर्दी, 3-4 पिसी हुई लौंग और थोड़ी सी पिसी हुई कलवंजी मिला लें। बालों में 2-3 घंटों तक लगा कर रखें और फिर बाल धो डालें। उससे न सिर्फ आपके बाल काले होंगे बल्कि हमेशा काले भी रहेंगे और गिरना भी रुक जाएंगे। चमेली के पत्ते धोकर चबाने से दांत का दर्द खत्म हो जाता है। नाज़रीन, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि पत्ते चबाने से जो पानी मुंह के अंदर इकट्ठा हो, थोड़ी देर मुंह में रखने के बाद उसे थूक दें, इंशाअल्लाह बहुत फायदा होगा। खुश्क आंवला 9 ग्राम पीस कर छान कर सफूफ बनाएं और 1 गिलास गाय के दूध में मिला लें। साथ 3 चम्मच शहद भी मिला लें। 1 हफ्ता इस्तेमाल करें, खूनी बवासीर बंद हो जाएगी। ये एक खुराक सुबह शाम 1 हफ्ते तक लें। अगर पलकों पर रोजाना खालिस
रोगन जैतून लगाया जाए तो उनके बाल हद से घने हो जाते हैं और बढ़ भी जाते हैं। है तजर्बा करके देख लो, मुर्गी की चर्बी और रोगन बादाम खालिस हम वजन मिलाकर लगाते रहना पलकों को बड़ा और घना कर देता है। नमकीन पानी पीने से दमे की बीमारी नहीं होती। मैदे के मरीज अफराद हमेशा गोश्त, खट्टी चीजें और मिठाई से परहेज करें। चेहरा और हाथ गोरे करने हैं तो दूध में हल्दी डालकर चेहरे और हाथ पर मल लो। सेब खाने से दांत साफ हो जाते हैं। निहार मुंह सेब खाने से मैदा तंदुरुस्त रहता है। निहार मुंह सेब का जूस पीने से दिन भर भूख नहीं लगती। आंवला 2 तोले रात भर 1 कलवंजी पानी 1 किलो पानी भिगो दें। सुबह उस पानी को छान कर 3 तोले नींबू का रस डाल दें और उस पानी से सर धोएं और सर खुश्क होने पर कोई तेल लगा दें। चंद रोज ये अमल करने से बाल रेशम जैसे हो जाएंगे, नरम और चमकीले नजर आएंगे, काले भी होंगे और मजबूत भी होंगे। हाइड्रोपोरोकैसाइड मेडिकल स्टोर से मिल जाती है, बिल्कुल पानी की तरह होती है। उसे बालों में अच्छी तरह मल दो। जब ये दवा बालों में खुश्क हो जाए तो दोबारा लगा दो। एक दिन में बाल काले सोने के तारों की तरह सुनहरी और चमकदार हो जाएंगे और बहुत मुद्दत तक रंगत कायम रहेगी। किसी किस्म का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। स्टील के बर्तन में दूध पीने से बचा करो, इससे हाजमा बिगड़ जाता है। प्लास्टिक के बर्तन में गरम खाना मत डालो, वरना ये खाना खाने से आपको कैंसर हो सकता है। सोने से कबल किशमिश खा लेने से बदन को ताकत मिलती है। अगर हर वक्त अपने साथ किशमिश रखा करो और भूख लगने पर 3 दाने खा लिया करो। अगर खुशबूदार या आम तेल में 1/4 हिस्सा ग्लिसरीन मिला लें और बालों में लगाएं तो बाल चमकीले हो जाएं। इन बालों को साबुन से अच्छी तरह धोकर खुश्क कर लें और खुश्क दवा 1 चीनी की प्याली में डालकर उसमें हाइड्रोजन ऑक्साइड उस कदर मिलाएं कि खुश्क दवा अच्छी तरह हल हो जाए और मिक्सर की तरह लगाने के काबिल हो जाए। अब आप उसे बालों पर लगा दें, खुश्क होने पर धो डालें और कोई मुफीद तेल लगा। घुटने सूजे या घुटनों में कमजोरी महसूस हो तो और टांगें सूज जाती हों या टांगों में दर्द रहता हो तो कलवंजी पीसकर, बादाम पीसकर पक्की बना लें और रोजाना दिन में 1 बार इस्तेमाल करें। सुबह सवेरे आधा घंटा पैदल चलें, आपकी टांगों में घोड़े जैसी चाल आ जाएगी और दर्द भाग जाएगा। रोगन जैतून और रोगन नारियल 5 तोला लेकर धीमी आग पर रखें। जब बाहम मिल जाएं तो आग से उतार कर ठंडा कर लें और इनको बालों में इस्तेमाल करें। बाल खुशबूदार हो जाएंगे और मजबूत भी होंगे। बाजारी तेल बालों को नुकसान पहुंचाते हैं, बाल उम्र से पहले सफेद हो जाते हैं। ये बाजारी तेलों से बहुत बेहतर है। अगर अच्छी सेहत चाहते हैं तो सुबह नाश्ते में मगज़े, अखरोट, पिस्ता, भुने हुए चने, किशमिश, बादाम खाया करें। दोपहर के वक्त मसूर की दाल, मछली, अंडे, पालक, करेले, मटर, भुनी हुई कलेजी, टमाटर और सलाद खाया करें। सोने से कबल नीम गर्म पानी के 3 घूंट पी लिए जाएं तो सारी जिंदगी आपके मैदे के अंदर सूजिश नहीं होगी और ना ही मैदा खराब होने का खतरा है। जिस औरत के पेट में दर्द उठ जाए वो सौंफ इस्तेमाल करे। बच्चा पैदा होने के बाद पेट लटक जाए तो बंद गोभी इस्तेमाल करें। पेट की गैस को खत्म करना है तो जब भी खाना खाओ उसके फौरी बाद 1 खजूर खा लिया करो, पेट की गैस भी खत्म हो जाएगी।
और खाना भी जल्दी हजम होगा। शाम के वक्त गर्म खा लिया करो, आपका जिगर बेहतरीन हो जाएगा, मैदे को ताकत मिलेगी, जिस्मानी तौर पर आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। खून साफ रखना चाहते हो तो नीम के ताज़ा पत्ते पानी में भिगो कर रख लें और सुबह निहार मुंह रोजाना पिएं, खून साफ हो जाएगा। नाजरीन, ये तमाम मालूमात मफाद आमा के लिए है। आप जो नुस्खा इस्तेमाल करें वो अपने मुआलिज के मशवरे से करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।